أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على النبي الأمي وعلى وسلم صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم میرے ہمراہ مرکزی کابینہ کے اراکین فہیم الدین شیخ صاحب، التماس صابر صاحب، آفتاب قادری صاحب، علی بلوچ صاحب، عمران مصطفیٰ کھوکر صاحب، نور احمد قاسمی صاحب، راشد ریکی صاحب، انعام اللہ قادری صاحب، زاہد عبید قادری صاحب، طاہر ڈوگر صاحب، علی نواز قاسمی صاحب اور غلام مرتضیٰ قادری صاحب، امتیاز علی چٹان صاحب اور پروفیسر آصف رضا صاحب، علامہ انصر قادری صاحب، خالد حسن عطاری صاحب، علامہ محمود صاحب میرے ہمراہ ہیں، کچھ اور دوست جو ہے تشریف لا رہے ہیں۔ تو آج کی یہ ہنگامی پریس کانفرنس جو ہو رہی ہے، آپ دوستوں کو مدعو کیا، آپ کا بے حد مشکور ہیں ہم کہ آپ نے اپنی مصروفیات سے وقت نکال کر تشریف لائے اور اتنا انتظار کیا، چونکہ آج پاکستان سنی تحریک کے مرکز پر انٹرا پارٹی الیکشن کا انعقاد ہوا تھا، اور بلکہ دو روز سے مرکزی کابینہ جو ہماری پورے پاکستان کے ذمہ داران پر چاروں صوبائی صدور سمیت مرکزی رابطہ کمیٹی کے اراکین اور صوبائی رہنماؤں سمیت ہماری پوری مرکزی کابینہ جو کہ 28 رکنی موجود ہے، اور اس حوالے سے کہ جیسے آپ جانتے ہیں کہ تقریباً ایک مہینہ پہلے ہم نے اعلان کیا تھا کہ سربراہ کی تبدیلی کا اور ایک نگراں کمیٹی تشکیل دی گئی تھی، 6-7 رکنی نگراں کمیٹی جو پورے پاکستان کے کام کو سر انجام دے رہی تھی۔ آج تقریباً ایک مہینہ ہونے کے قریب ہے اور آج ہمارے مرکز پر پورے پاکستان کے ذمہ داران موجود تھے، دو روز سے آج انٹرا پارٹی الیکشن ہوئے، اور الحمدللہ ہم نے وہ انٹرا پارٹی الیکشن ان کیمرہ وہ انجام دیے گئے جس میں الیکشن کمشنر اور دیگر جو لوازمات جو الیکشن کمیشن کی جانب سے جو ہدایت ہوتی ہیں اس کے مطابق وہ ہم نے سر انجام دی۔ اس سے پہلے بھی انٹر پارٹی الیکشن ہوتے رہے ہیں مگر وہ پارٹی کے اندر ہوتے رہے ہیں، ابھی چونکہ حالات اور دوستوں کی مشاورت کے بعد یہ محسوس کیا اور یہ ہم نے ارادہ کیا کہ ہم اس کو ان کیمرہ کرائیں گے، اور ہمارے پاس تمام کی چیزوں کی ریکارڈنگ موجود ہے الحمدللہ۔ انٹر پارٹی الیکشن ہونے کے بعد اس کے نتائج آئے، تقریباً اس کو ایک گھنٹہ کم و بیش ہونے والا ہے نتائج آنے کے بعد، کیونکہ کچھ اور بھی اس کے بعد کچھ تنظیمی ذمہ داریاں تھیں جس کا اعلان کرنا باقی تھا، تو اس پر اس کی وجہ سے آپ کو تاخیر کا سامنا کرنا پڑا۔ اب چونکہ پاکستان سنی تحریک پورے پاکستان کی ایک اہل سنت و جماعت کی نمائندہ تنظیم ہے، اور الحمدللہ قائد سنی تحریک محمد سلیم قادری رحمۃ اللہ علیہ جو ہمارے بانی و قائد ہیں، انہوں نے اس تنظیم کے کی بنیاد رکھتے رکھتے آپ 11 سالہ اپنی تنظیمی جد و جہد کے بعد ان کو شہید کر دیا گیا اپنے رفقا کے ساتھ۔ اسی طرح آپ جانتے ہیں کہ 2006 میں نشتر پارک کا سانحہ ہوا، تو 2001 میں سربراہ پاکستان سنی تحریک محمد عباس قادری رحمۃ اللہ علیہ وہ سربراہ بنے، پھر نشتر پارک کے سہانے کے بعد ہم نے بڑی مشکل وقت تھا اور اس میں ہم یہ سمجھتے تھے کہ شاید اب ہم ختم ہو گئے، یتیم ہو گئے، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قائد سنی تحریک محمد سلیم قادری رحمۃ اللہ کا نظریہ زندہ رکھا اور ان کے مقصد کو ہم لے کر چلتے رہے۔ پھر اس کے بعد سابقہ سربراہ محمد سرور اعجاز قادری صاحب کو سربراہ منتخب کیا گیا، اور آپ کی 17 سالہ مدت میں وہ سربراہ رہے۔ اس کے بعد ان کے سربراہ نہ رہنے کے بعد آج تقریباً ایک مہینے کے بعد پاکستان سنی تحریک
के प्लेटफॉर्म से हमने इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाए, तो जिसमें 16 उम्मीदवार जो ऐसे थे हमारी काबीना में कि जो इस सरबरा की के ओहदे के लिए अहलियत रखते थे। बेशुमार हमारे जिम्मेदारान जिन्होंने रजाकाराना तौर पर ये इरादा किया कि वो उस इलेक्शन से या उस सीट से जो अहलियत रखते थे उन्होंने दस्तबरदार होने का ऐलान किया कि अब इस इलेक्शन से दस्तबरदारी का ऐलान करते हैं रजाकाराना तौर पर। उस पर फिर दो उम्मीदवार दरमियान में रहे जिसमें सीनियर मरकजी रहनुमा शादाब रजा नक्शबंदी साहब और अमीर शोहदाए मिलाद मुस्तफ़ा मोहम्मद अब्बास कादरी अहमदुल्लाह के साहबजादे साहबजादा बिलाल रजा बिलाल अब्बास कादरी, इन दोनों के दरमियान मुकाबला हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी ही खुश असलूबी से ये सारे मराहिल तय हुए और नतीजा उसमें यह हुआ कि तकरीबन 28 में से 16 वोट शादाब रजा नक्शबंदी साहब ने हासिल किए और 12 वोट साहबजादा बिलाल अब्बास कादरी ने हासिल किए। तो लिहाजा ये ऐलान किया जाता है क्योंकि मैं सीनियर मरकजी रहनुमा हूँ इस हैसियत से मैं ये ऐलान करता हूँ आज और इस फैसले की सुप्रीम कौंसिल से तौसीक के बाद मैं ये ऐलान करता हूँ कि सरबरा के लिए जो नाम मुंतखब हुआ है वो है शादाब रजा नक्शबंदी साहब जो मेरे साथ तशरीफ फरमा है जिनका ताल्लुक पंजाब से है लाहौर से है और जो नायब सरबरा के लिए जो मशावरत हुई जिनका ऐलान हुआ वो साहबजादा बिलाल अब्बास कादरी हैं और इसके बाद इंशाल्लाह इसका मरहलावार हम बाकी निचली सतह पर मरकजी ओहदों के लिए सूबाई सतह पर और डिवीज़न और ज़िले की सतह पर भी इंशाल्लाह मरहलावार हम इसी तरह से इस काम को अंजाम देंगे। इस तरह हम अपनी तंजीम को उभरता हुआ देखना चाहते हैं, पाकिस्तान की सरबुलंदी के लिए काम करते हुए देखना चाहते हैं, दीन की खिदमत करते देखना चाहते हैं, अपने कायद के कायदीन के मिशन को जारी रखते हुए उसे पाए तकमील तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे और आवाम की जो उमंगें हैं उस पर हम पूरा उतरने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह ताला। ये अज़्म भी करते हैं इंशाल्लाह कि जिस तरह पाकिस्तान सुन्नी तहरीक हमेशा मुल्क की सलामती के लिए काम करती रही, मुल्क की सलामती के लिए किरदार अदा करती रही, इसी तरह इंशाल्लाह ताला आवाम के लिए और इस मुल्क के लिए किसी कुर्बानी से दरेग नहीं किया जाएगा इंशाल्लाह ताला। तो अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें हम सबको बाकी पूरे पाकिस्तान की मुहब्बे वतन आवाम को मुहब्बे वतनी के साथ जिंदा रहने की तौफीक अता फरमाए, ईमान पर हमारी सलामती हो। शायद मौलवी साहब ये फरमाइएगा कि ऐसी क्या वजह है कि आपको ये ऐलानात जो है रात की इतनी तारीकी में करने पड़ते हैं, आज भी जो है 2 बज चुके हैं और जब आपने सरबरा को भी अपने हटाया था तो ऐसे ही रात का वक्त था और 12 बज चुके थे। हाँ, इसका जवाब मैं देता हूँ, चूंकि हम कोई चोरी नहीं कर रहे हम जो है तकरीबन 2 रोज से बगैर किसी तरह आराम किए क्योंकि हमने नाश्ता तकरीबन हमने दोपहर को 2-2.5 बजे किया और रात का खाना हमने फैसले के बाद क्योंकि बहुत ज़्यादा जो है वो मुश्किलात थी और हमें फैसले करने थे तो ये 2 रोज़ इसको हो गए हैं इस तरह हमें इस कंटिन्यू चलते चलते। तो तकरीबन 11 बजे हमारी ये 11:30 बजे पोलिंग शुरू हो गई थी, हमने बड़े इत्मीनान से एहतराम से और आराम से इस सारे अमल को किया, कोई जल्दबाजी नहीं की। तो फिर आपको इत्तला करते करते हमने ये भी सोचा कि इसका ऐलान कब किया जाए, मशावरत हुई कि अभी कर दिया जाए, तो फिर आपको इत्तला की गई और क्या नाम है हमने जो है इसका ऐलान ये वक्त हो गया ऐलान करते करते आज जो ऐलान कर रहे हैं रात हो गई है तो कल भी हम यही बात करेंगे इंशाल्लाह, मुल्क की सलामती के लिए काम करेंगे, मुल्क की सलामती के लिए हम दुआएं करेंगे, उसके लिए अहम किरदार अदा करेंगे, इस अहले सुन्नत की जो हमारे पर जिम्मेदारियां हैं वो निभाने की कोशिश करेंगे। इसी तरह जो हमने 1 महीने पहले रात की तारीखी में ऐलान किया था जिस तरह आपने फरमाया क्योंकि वो भी रात गए तक 4 दिन से वो इजलास चल रहा था, जब इजलास का इख्तिताम हुआ फैसला हुआ उसके बाद हमने उसको अनाउंस कर दिया।
तो हम जो हमने बात रात में की थी वो हम बात दिन में भी करते रहे हैं और आज भी हम आपके सामने रात में बात कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल में आपका ये शिकायत तो दूर हो जानी चाहिए। अभी ये तकलीफ देते हैं आपको इतनी रात को, इसकी माजरात है। जी रहमानी साहब, काशान भाई ये बताइएगा, आपके साबिक सरबरा ये भी कहते हैं, सरबतदास कादरी साहब, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में पार्टी जो है उनके नाम पे रजिस्टर्ड है, तो आईनी तौर पे जो है उन्हें पार्टी से हटाया नहीं जा सकता। 2 से 3 रोज कबल उनकी जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है और तमाम तर काबीना को मरकजी का तहलील कर दिया गया है, तो इससे मुतालिक बताइएगा। वो कहते हैं कि पार्टी अभी भी मेरे नाम पे रजिस्टर्ड है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से मुझे जब तक डी नोटिफाई नहीं किया जाता मैं सरबरा हूँ और मुझे हटाया नहीं जा सकता, तो इससे मुतालिक बताइएगा। ठीक है, ये बिल्कुल सही फरमाते हैं सरबतदास कादरी साहब। चूँकि हमने जब वो अपनी सीट से हटाए गए उसके बाद यकीनन हमें या मरकज़ को ज़रा इलेक्शन कमीशन रुजू करना है, हमने वहाँ पर अपनी सारी अपनी कानूनी और कागज़ी कार्रवाई मुकम्मल कर दी है। और आप बहुत सारे दोस्तों को इस बात का इल्म होगा कि पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन वो एक हमारा मजबूत इदारा है और इतना मुस्तनद इदारा है कि उस पर कोई शक शुबा नहीं किया जा सकता। और वहाँ पर एक और तरीक़ेकार है कि जब हम अगर किसी आईजी सिंध के पास कोई दरख्वास्त लेकर जाते हैं तो वहाँ से हमें रिसीविंग मिलती है, और आज तक ऐसा नहीं हुआ, इलेक्शन कमीशन पर कोई ऐसा निशान सामने नहीं है कि किसी ने कुछ अपना जमा कराया हो और वहाँ से गुम हो गया हो या उन्होंने कोई इस पर किसी ने कंप्लेन की हो। तो वो अलग बात है कि इलेक्शन का हमारा क्या सिस्टम है, क्या तरीके का है। तो हमने अपना जो तंजीमी कानूनी जो हमारा बुनियादी हमारा जो काम था आईनी वो हम निभा चुके हैं, इलेक्शन कमीशन में अपना फैसला जमा करा चुके हैं। अब ज़ाहिर है इलेक्शन कमीशन में जब आप किसी स्टोर पर ख़रीदारी भी करते हैं तो उसको आप घर जब ला सकते हैं जब उसका बिल अदा कर दें। तो इसी तरह से इलेक्शन कमीशन में जो हमने अपने कानूनी तरीके से जो चीज़ें जमा कराई हैं, अपना फैसला जमा कराया है, क्योंकि हम अपने मैनिफेस्टो या हमारे कॉन्स्टिट्यूशन और अपने कानून ज़ाब्ता अखलाक के मुताबिक जो हमने इलेक्शन कमीशन में जमा कराया है उसके मुताबिक हमने अपने तंजीम के दस्तूर के मुताबिक और इलेक्शन कमीशन के जो अहकाम जो उनकी जितनी भी जो ज़ाब्ता अखलाक के मुताबिक हमने अपने काम को अंजाम दिया है पहले दिन से लेकर आज तक, तकरीबन एक महीना हो गया। अब हमें भी इलेक्शन कमीशन के जवाब का भी इंतज़ार है। ज़ाहिर है वो जब किसी इतने बड़े ओहदे को हम दस्तबरदार करने के लिए फैसला जमा कराएंगे, क्योंकि ये हमारी तंजीम का हमारे शूरा का फैसला है, तो ज़ाहिर है उसकी जाँच पड़ताल होती है, चीज़ें होती हैं। और अगर वो कहते हैं कि मैं सरबरा हूँ तो यकीनन अभी भी आप गूगल पर जाएं और इलेक्शन कमीशन देखें तो वहाँ पर जो पूरी लिस्ट सामने आ जाएगी। तो इस प्रोसेस के बाद हम अपना सरबरा का ऐलान करने में हमें एक महीना लग गया। फिर वो तो सरकारी एक इदारा है और वो अपनी चीज़ों को बेहतर तरीके से जानता है, और इंशाल्लाह ताला हम जो ये फैसला है ये फैसला भी इलेक्शन कमीशन में जमा कराएंगे। अगर कोई कानूनी कोई ऐसी वो आती है तो इंशाल्लाह ताला हम हर कानूनी चाराजोई करेंगे। इसी तरह से सरबतदास कादरी साहब को भी पूरा हक है, और हम अपने जो हमारा दस्तूर बना हुआ था जो 2002 से हम इलेक्शन कमीशन में रजिस्टर्ड हैं और आज तक हम अपने उस दस्तूर के मुताबिक काम कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, और ताखिर से प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू करने पर एक मरतबा फिर मैं माजरत चाहता हूँ तमाम अपनी मरकजी काबीना की जानिब से। अगर हमारे नए सरबरा पाकिस्तान सुन्नी तहरीक शादाब रजा नक्शबंदी साहब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या रसूलल्लाह, आज जो तंजीम की मरकजी काबीना के लोगों ने मुझ पर एतमाद का इजहार किया है और मुझे जो ज़िम्मेदारी सौंपी गई है, मैं अल्लाह ताला की तौफीक और अल्लाह ताला की दी हुई हिम्मत से इंशाल्लाह पूरी कोशिश करूँगा कि उसको मैं ईमानदारी से निभाऊँ और मुल्क मिल्लत
और दीन इस्लाम के लिए जो मेरी बिसात या मेरे साथ जो टीम है, मेरे साथ जो मुंतखब होने वाले मेरे मोजज़ दोस्त बिलाल अब्बास कादरी भाई, जिनको नायब सरबरा बनाया है, तो इंशाल्लाह हम ये सब टीम मिलकर कोशिश करेंगे कि हम इस तंजीम के जो बानियान हैं, हमारे जो शहीद कायदीन हैं, उनके मिशन को हम हमेशा ज़िंदा रखें और उनके मंशूर को न सिर्फ मुल्क पाकिस्तान के चप्पा चप्पा में उसको मज़ीद फैलाएं, बल्कि पूरी दुनिया के अंदर हम दीन इस्लाम की सरबुलंदी के लिए, गलबा इस्लाम के लिए हम इंशाल्लाह उन कायदीन के नेक मिशन को उनके बताए हुए तरीकों के साथ इंशाल्लाह उसको पूरा फैलाएंगे। और मैं ये भी बात करना चाह रहा हूँ कि अभी जो अब तक एक महीने पहले ऐलान हुआ, हमारी तंजीम के अंदर उसको बड़ी ईमानदारी के साथ मरकज़ी काबीना ने उसको सर अंजाम दिया, ये एतमाद के साथ मुत्तफिका तौर पर ये बात हर चीज़ रिकॉर्ड पर है, हलफ मौजूद है कि एक मरकज़ी सालसी कमेटी जो है वो मुत्तफिका तौर पर बनी और तमाम मरकज़ी काबीना समेत साबिक सरबरा उनके दस्तखत वो उस हलफनामे पर मौजूद थे। फिर उस सालसी कमेटी ने 10 माह पूरी गैर जानदारी के साथ और ईमानदारी के साथ तहकीकात की और वो इस फैसले तक पहुँचे। ये अलग बात है कि उस फैसले को उन्होंने तस्लीम नहीं किया, लेकिन हकीकत यह है कि ये फैसला बड़ी ईमानदारी के साथ और गैर जानबदारी के साथ उसको किया गया। और पूरे प्रोसेस के अंदर साबिक सरबरा उनका तआवुन भी रहा, लेकिन ये इस बात को हम जानने से कासिर हैं कि आखिर फिर उस फैसले को उन्होंने तस्लीम क्यों नहीं किया। बाकी हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें इस्तेकामत दे और हम इस मुल्क मिल्लत की खिदमत कर सकें। आज जिस तरह मुल्क पाकिस्तान के मसाइल हैं और जिस तरह पाकिस्तानी कौम हमारे जो करप्शन ज़दा हुक्मरानों की नाकिस पॉलिसियों की वजह से आज बेरोज़गारी और गुरबत से तंग आकर वो खुदकुशियां कर रहे हैं और महंगाई वो आसमानों, वो एक मुहावरा आसमानों को छू रही है, बल्कि ये तो और आगे बात निकल गई है। आज हमें तरजीही बुनियादों पर इन मसाइल को, कौम के इन मसाइल को वो हल करना है। इंशाल्लाह हम अज़म करते हैं कि जो कौम व मिल्लत के मसाइल हैं, इसके साथ साथ इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर जो निज़ाम मुस्तफ़ा का क़याम है उसके लिए भरपूर कोशिश की जाएगी, क्योंकि ये मुल्क पाकिस्तान ये हासिल ही इस्लाम के लिए किया गया है। जो पाकिस्तान बनाने का मकसद था और नज़रिया पाकिस्तान करारदाद मकासद इंशाल्लाह वो हमारा मंशूर है, वो हमारा टारगेट है। इंशाल्लाह हम कौम को इस पर उनको अवेयरनेस देंगे और कौम को इसके लिए जगाएंगे कि हमें इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि हर
पाकिस्तान के अंदर बिलखसूस हर मसले का हल जो है वो निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के निफाज में है, क्योंकि यही वो निज़ाम है जो हमें एक मुकम्मल ज़ाबता हयात देता है। वरना कोई भी दुनिया के अंदर दूसरा ऐसा मज़हब नहीं है जो ये दावा कर सके कि जिंदगी के हर हर गोशे के लिए अगर किसी ने निज़ाम दिया है तो वो दीन इस्लाम ने दिया है। दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला हमें नए अज़म के साथ और इखलास के साथ और इत्तेफाक व इत्तेहाद की जो है वो मजबूती के साथ आगे बढ़ने की तौफीक अता फरमाए और इस मुल्क व मिल्लत के साथ साथ दीन इस्लाम की खिदमत की तौफीक अता फरमाए। बहुत देखें कि आपने कहा कि वो कभी भी हमारे साथ नहीं रहे हैं, ऐसी बात नहीं है। बिलाल सलीम कादरी साहब वो शुरू से तंजीम के साथ थे, जब से 2006 से नई क़्यादत उसने इस तंजीम की क़्यादत संभाली और उसके बाद फिर ये 2014 में कुछ मामलात हुए, उनके इख्तलाफात हुए, उसके लिए मैं उन इख्तलाफात के अंदर ख़ुद सासी कमेटी के की हैसियत से किरदार अदा कर रहा था। हमने उसके लिए पूरी कोशिश की कि वो इख्तलाफात जो है वो ख़त्म हो जाएं और वो मुमकिन हद तक वो इख्तलाफात ख़त्म भी हुए, लेकिन फिर आखिर पर वल्ला आलम उनके कुछ दोस्तों की राय थी या उनके अंदर वो क्या था, हम अल्हम्दुलिल्लाह उस वक़्त सुरखरू थे जो मुतफिका तौर पर उस वक़्त बुज़ुर्ग हमारे मुतय्यन हुए थे, उन्होंने भी अपना फ़ैसला वो मरकज़ के साथ वो दिया। अब अगर हमारी कोशिश और हमारी वो उसके बावजूद अगर कोई इख्तलाफात को ख़त्म ना करना चाहे, क्योंकि इख्तलाफात के ख़त्म करने के लिए सबसे जो बेहतर रास्ता होता है वो यही है कि किसी को मुनसफ मुकर्रर कर लिया जाए। हम सबूत दे सकते हैं कि उस वक़्त भी इत्तेफाक के राय से हमने किसी को मुनसफ माना, उनके यहाँ जाकर हमने बैठक भी की, लेकिन उसके बाद वल्ला आलम उनकी दोस्तों की क्या राय फाइनल हुई वो सिलसिला उन्होंने मुनक़ते कर दिया। तो हमारे लिए दूसरी बात आप कर रहे थे कि साबिक सरबराह जो हैं, देखिए हमारे तंजीम के अंदर एक नज़म मौजूद है, पूरे पाकिस्तान के लोग इस मरकज़ी काबीना जिसका अभी जिक्र हुआ है कि 28 रुकनी, वो पूरे पाकिस्तान की उसमें नुमाइंदगी है, चारों सूबों की बिलखसूस उसमें नुमाइंदगी मौजूद है और ये एक बिल्कुल गैर जानिबदार जो है वो फोरम है और हमारी तंजीम के अंदर आइन साज भी इदारा यही है। तो वो जिसकी बात अभी मैं कर रहा था कि एक मुतफिका तौर पर मुआहदा तय पाया था, उस पर पूरी यानी सालसी कमेटी, फरीकैन और पूरी मरकज़ी काबीना के दस्तखत मौजूद हैं और वो ऑन द रिकॉर्ड है। अब आप समझ सकते हैं कि कोई हलफ देकर और बाकायदा अपने दस्तखत के साथ ये मुआहदा कर ले कि मुझे इस सालसी कमेटी का फैसला जो है वो मंजूर होगा, अब उस फैसले को बाद में कोई उससे इनकार करे तो वो फैसला आपको करना चाहिए। कोई और सवाल रह गया हो जी? जी जी, देखिए वो इलेक्शन कमीशन के हवाले से आप कह रहे थे, उसका एक कानूनी प्रोसेस होता है,
उस प्रोसेस से पहले, तो ना वो उसको वो फाइनल कर सकते हैं ना हम उनसे फाइनल करवा सकते हैं। बाकी आप जो कर रहे हैं वो इंशाल्लाह तंजीम के आने वाले दिनों के फैसले हैं, वो भी इंशाल्लाह मुशतरका मुशावरत के साथ हम करेंगे इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।